हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने यूट्यूब चैनल आरकेएम टेक इन्फो पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं हिंदी टाइपिंग हेतु अति महत्वपूर्ण शॉर्टकट कीज जो अल्टर की के सहयोग से बनती है और हिंदी टाइपिंग करते समय ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। अल्टर कीज के सहयोग से बनने वाले शब्दों के लिए आपको शॉर्टकट कीज याद करना जरूरी है। तो दोस्तों, इसमें आपको कुछ अति महत्वपूर्ण जो शॉर्टकट कीज है उसके बारे में बताएंगे और साथ ही कौन कौन सी शॉर्टकट कीज है जिसके सहयोग से कौन से शब्द बनते हैं, ये सब इस वीडियो में आपको बताए जाएंगे। जो आगे होने वाले आपकी टाइपिंग की जो भी भर्ती परीक्षाएं हैं और जहां आप ऑफिस में टाइपिंग करते हैं वहां पे भी आपको बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि साथियों टाइपिंग करते समय इन शब्दों का आपको बार बार प्रयोग करना होता है और ये सब शॉर्टकट की से ही बनते हैं। इसके साथ ही दोस्तों, इन जो शॉर्टकट कीज़ बता रहे हैं इसमें से भी कुछ महत्वपूर्ण शॉर्टकट कीज़ वो है जो आपको बार बार टाइपिंग में यूज आती है। टाइपिंग के लिए जो हिंदी टाइपिंग होती है उसके लिए आपको ये अल्टर कीज़ के सहयोग से बनने वाली शॉर्टकट कीज़ इस प्रकार है। साथियों, हिंदी की टाइपिंग करते समय अल्टर की के सहयोग से बहुत सारे शब्द बनते हैं और कई चिन्हों का भी यूज होता है जो आप अल्टर की के माध्यम से लगा सकते हैं। वो इस प्रकार है। अल्टर +306 से आप प्लस का साइन लगा सकते हैं। अल्टर +040 से आप सेमी कोलम लगा सकते हैं और अल्टर +042 से आप कोमा लगा सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों, नंबर 4 अल्टर +04 से आप अपन किसी शब्द को डिवाइड करते हैं तो वहाँ पे तिरछी लाइन वाला साइन आप लगा सकते हैं। इस प्रकार दोस्तों, आप शिफ्ट के सहयोग से भी 1 से लेकर 9 तक आप कीज दबाकर इन शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों, अल्टर की के सहयोग से 1 से लेकर 10 तक आप हिंदी की गिनती लिख सकते हैं। अब इसमें दोस्तों जो अति महत्वपूर्ण कीज़ है वो इस प्रकार है जो अपन को टाइप करते समय काम आती है। उसमें दोस्तों अल्टर +0217 ये आधा तय वाला आता है। अपन वैसे तय लिखते हैं वो सही नहीं होगा। जब अपन जैसे रिक्त लिखोगे तो आपको ये वाला तय लगाना होगा जिसकी अल्टर कीज़ +217 आप यूज करोगे तो ये सब टाइप होगा। इसी प्रकार अल्टर +0165 के सहयोग से एन शब्द टाइप होगा। उसी प्रकार जब आधा फै लिखना हो आपको तो अल्टर +0182 का यूज करना होगा। आधा ये लिखना हो तो 0184 का, और है लिखना हो आधा है तो दोस्तों अल्टर +0186 का यूज करना होगा। इसी प्रकार दोस्तों भाग का साइन लगाना है यानी डिवाइड का साइन लगाना है तो आपको अल्टर 187 की यूज करना पड़ेगा। और किसी शब्द को ब्रैकेट में डालने के लिए आपको अल्टर 0188 और अल्टर 0189 का यूज करना पड़ेगा। इसके सहयोग से आप किसी भी शब्द को ब्रैकेट में डाल सकते हैं। अल्टर 190 के हिसाब से आप इक्वल टू का साइन लगा सकते हैं। साथियों, इसके बाद आप अल्टर 0193 से प्रे लिख सकते हैं और अल्टर 197 के योग से आप ऊन वाला लगा सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों, जैसे आप छोटे ई की मात्रा के साथ रे लगाओगे तो अल्टर 0198 आपको यूज करना होगा। जैसे वर्गीकरण लिखोगे तो उसमें ये वाले की का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे दोस्तों ये डायरेक्ट भी आप टाइप कर सकते हैं, लेकिन यदि शॉर्टकट की के यूज़ से लिखना चाहो तो वह 0198 का यूज करना होगा। अल्टर 0199 से आपको छोटी ई की मात्रा होगी और उसके ऊपर अंग वाला जो पॉइंट होता है वो डाल सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों अल्टर 0204 से आप दोस्तों ये द वाला शब्द लिख सकते हैं। ये जो गद्दी आप लिखोगे तो ये वाला द आपको लिखना होगा। इसी प्रकार अल्टर 0205 से आप टे ठे जैसे डबल टे वाला कोई शब्द लिखना हो तो इसका यूज करना होगा। और टे और ठे दोनों एक साथ लिखोगे तो दोस्तों उसके लिए अल्टर 0206 का यूज करना होगा। इसी प्रकार दोस्तों अल्टर 0209 से क्रे वाला शब्द लिखेंगे, ये भी बहुत बार यूज होता है। और अल्टर 0212 से डे और ढे ये भी कभी कभी यूज होता है। और आधा झ लिखने के लिए अल्टर +214 का यूज करना होगा। साथियों, इसके बाद अल्टर 152 ये बहुत महत्वपूर्ण शब्द है जो जैसे प्रसिद्धि लिखोगे तो आपको ये द वाला यूज करना पड़ेगा जब आपको अल्टर 0152 का यूज करना होगा। आधा तय लिखने के लिए दोस्तों अल्टर +0159 का यूज करना होगा। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, ये भी बहुत बार काम आता है। साथियों, इसके बाद
जब आपको चंद्र बिंदु टाइप करनी होगी तो अल्टर 0161 का यूज करना होगा, तब जाके आप चंद्र बिंदु लगा सकते हैं। नॉर्मल दोस्तों आपके चंद्र बिंदु लगेगी नहीं, इसलिए ये भी बहुत बार यूज होगा। इसके बाद अल्टर 0163, इसमें ख दोस्तों ख के साथ रे इसमें ऑटोमेटिक आता है, ये वाला लिखोगे तो आपको अल्टर 0163 का यूज करना होगा। इसके बाद दोस्तों अति महत्वपूर्ण, जो सबसे महत्वपूर्ण होता है, ये शब्द बहुत बार पूछा जाता है, अल्टर प्लस 0170, जो ट्रे जैसे राष्ट्रीय लिखना है, राष्ट्रपति लिखना है, ट्रक लिखना है, तो ये वाला बहुत ज़रूरी होता है। ये अल्टर 0170 के सहयोग से बनता है। इसके बाद अल्टर 0189, ये नए लिखने के काम आता है। अल्टर 214, ये आधा झ लिखने के काम आ गया, और है और आधा न लिखना है तो अल्टर 0225 के सहयोग से बनेगा। है के नीचे रे लगाना हो तो अल्टर 0226 का यूज करना होगा, और जैसे है और आधा मैं लिखना है, जैसे ब्रह्मा लिखना है, तो आपको अल्टर 0227 का यूज करना होगा। इसके साथ दोस्तों ये वाला शब्द भी बहुत बार यूज होता है, साथ ही यह शब्द भी बहुत महत्वपूर्ण है, ये भी कई बार आपको टाइप करते हुए यूज करना होगा। ये अल्टर 0228 के सहयोग से बनेगा। जैसे रिक्ति लिखोगे, उपरोक्त लिखोगे, तो दोस्तों ये वाला शब्द आपके काम आने वाला है। ये दोस्तों लगभग 60 शब्द है जो अति महत्वपूर्ण है, जो आपको बहुत सारी परीक्षाओं में टाइपिंग के समय या आप जब भी टाइपिंग करोगे तो आपको ये टाइप करने के लिए इन शब्दों का यूज करना होगा, तब जाके आप सही टाइपिंग कर पाओगे। अब साथियों इसमें से कुछ अति महत्वपूर्ण है जो मैं आपको अलग से बता देता हूँ, वो इस प्रकार है। साथियों टाइपिंग करते समय आपको चंद्र बिंदु का बार बार प्रयोग करना होता है। जैसे चंद्र लिखना है तो आपको ये चंद्र लगाना है, इसके लिए शॉर्टकट कीज अल्टर प्लस 0161 का यूज करना होगा। फक्र लिखना है तो आपको ख में रे हो तो आपको अल्टर 163 का यूज करना होगा। त्रय लिखने के लिए जैसे पात्र लिखोगे तो अल्टर 0165 का यूज करना होगा, और जब ट्रे वाल लिखोगे या राष्ट्रपति लिखोगे, ट्रक लिखोगे, दोस्तों ये शब्द बार बार कई बार आता है, तो इसके लिए आपको अल्टर 0170 यूज करना होगा। आधा त्रय लिखने के लिए आपको दोस्तों अल्टर 0171 का यूज करना होगा। साथियों आधा फैबिक कई बार टाइप करना होता है, इसके लिए अल्टर 0182 का प्रयोग करना होगा। इसी प्रकार यदि आधा ये लिखना है तो अल्टर 0184 आपके काम आएगा, और कोष्टक को बंद करने के लिए आपको दोस्तों 0188 और अल्टर 0189 का प्रयोग करके आप कोष्टक में किसी शब्द को टाइप कर सकते हैं। ये भी कई बार आपको यूज करना पड़ेगा। इसी प्रकार जो ऊन वाला ऊ है यानी बड़ा ऊ है, ये अल्टर 0197 के सहयोग से बनेगा, इसलिए दोस्तों ये भी बहुत बार काम आता है। ये सारे जो भी कीज़ शॉर्टकट बता रहा हूँ, ये दोस्तों उन में से जो छाटे हुए बिल्कुल ज़्यादा शॉर्टकट कीज है, इनका टाइपिंग में बहुत ज़्यादा यूज होता है। जो ये द है जो गद्दी वाला है, तो ये अल्टर 0204 के सहयोग से, और जैसे ट लिखो खट्टा लिखोगे तो ये वाला ट दोस्तों अल्टर 0205 के सहयोग से आपको टाइप करना होगा। ट और ठ ये गट्ठर लिखोगे तो आपको दोस्तों अल्टर प्लस 0206 के सहयोग से बनेगा, और ये क्रम भी दोस्तों बहुत बार आता है, और बार बार आपको क्रम लिखना होगा या क्रय लिखना होगा। ऐसे शब्द बनाओगे तो आपको क्रय के लिए दोस्तों अल्टर 0216 का यूज करना होगा। ये शब्द भी कई बार आपको टाइप करने होगा। इसके बाद दोस्तों ये तय, दोस्तों ये जैसे रत्ती लिखोगे तो आपको इस तय का प्रयोग करना पड़ेगा। आप डायरेक्ट तय लिख दोगे तो वो आपका गलत हो जाएगा। इसके लिए आपको ये टाइप करने के लिए अल्टर 0217 के प्रयोग से ये शब्द बनेगा। फै में रे लगाने के लिए जैसे फ्राई, तो इसके लिए अल्टर 0211 का यूज होगा, और है और आधा न चिन्ह, जैसे चिन्ह लिखोगे तो है और आधा न लिखना होगा, ये अल्टर 0224 के सहयोग से बनेगा। है और आधा ये लिखोगे हार्स, जैसे अल्टर 225 का यूज से बनेगा, और है में आधा रे बनाओगे तो जैसे हृदय, तो अल्टर 226 का यूज करना होगा। इसी प्रकार है में मैं लिखोगे यानी ब्रह्मा लिखोगे तो दोस्तों आपको अल्टर 0227 का प्रयोग करना होगा, और जैसे ये वाला तय
इसमें दोस्तों जैसे भक्ति हो गया, उपरोक्त हो गया, उनकी जगह आपको ये वाला तय यूज करना होगा, तब जाके आपका शब्द सही बनेगा। इसके शॉर्टकट कीज है अल्टर 0228। जैसे डबल न लिखोगे तो दोस्तों अन, जैसे अन तो अल्टर 0233 का यूज करना होगा। इसके साथ दोस्तों जैसे आप स्त्रोत लिखते हो, स्त्री लिखते हो, तो उसके लिए आपको अल्टर 0243 का यूज करके आप ये स्त्र शब्द बना सकते हैं। इसके बाद डे के नीचे डे लगाओगे तो अल्टर 207 का यूज से बन सकते हैं, और डे के नीचे डे बनाओगे तो अल्टर 212 का प्रयोग किया जाए। आधा झ बनाओगे तो अल्टर 214। इस प्रकार दोस्तों ये अति महत्वपूर्ण आपके शॉर्टकट कीज है जो आपको टाइपिंग में बार बार यूज होते हैं, और इनके बिना आपका शब्द पूरा नहीं होता है। दोस्तों आपका शब्द ऐसे दिखने में सही दिख सकता है, लेकिन जब आप किसी एग्ज़ाम दोगे, यानी किसी टाइपिंग का एग्ज़ाम दोगे, तो वहाँ दोस्तों सॉफ्टवेयर इन आप डायरेक्ट जो लिखते हैं उनको गलतियाँ मानता है। तो आप इन कीज़ को याद कर ले, रट ले दोस्तों। ये आपके शॉर्टकट कीज़ जो भी टाइपिंग टेस्ट दोगे और जहाँ पे भी आप टाइपिंग करोगे उनमें हर जगह काम आने वाला है। साथियों, ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और इसी प्रकार के और नवीनतम ताज़ा अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम ग्रुप आरकेएम टेक इन्फो को ज्वाइन कर ले। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।